ये कमाल के सुपर पावर जो सिर्फ बिल्लियों के पास होती है, जिसे जानने के बाद आपको झटका लगने वाला है। नंबर 1, रिफ्लेक्स पावर। एक बिल्ली की रिएक्शन पावर 20 से 50 मिली सेकेंड होती है, जबकि सांप का रिएक्शन पावर 40 से 70 मिली सेकेंड होता है। कम टाइम में रिएक्ट करने की यही पावर की वजह से सांप कभी बिल्ली को काट नहीं पाता, बल्कि बिल्ली उसके काटने से पहले ही दूर हो जाती है। नंबर 2, सुपर फ्लेक्सिबिलिटी। बिल्ली के पास ऐसी पावर होती है कि वह छोटे से छोटे जगह में भी एडजस्ट कर सकती है। ये बिल्कुल कम स्पेस से भी बाहर निकल सकती है। नंबर 3, हाई जंप। बिल्लियां अपने लंबाई का 5 से 6 गुना तक जंप कर सकती हैं और ये गहरे से गहरे जगह से खुद को बाहर निकाल सकती हैं। नंबर 4, स्मेलिंग पावर। बिल्ली के पास हमसे 15 गुना ज्यादा सूंघने की पावर होती है, इसलिए बिल्ली हमारे किचन में छुपा के रखे हुए दूध को भी सूंघ कर उसे पी जाती है।